खाना मार मार तुम ये नहीं में आना ना ये माल सीधे था माने सती दले तो जाए वजह तो सामने ही करो तो करे नहीं सकता हो शेल्टर में का थे 347 किलो वो खाना दे रहे हो हां बेटे ये है अरे सब गलत था जो हम और भी लोग रेड वाला सामान खा के दिया जो बंद करवा दो प्रोसेस फिर बंद कर वहाँ पे जाना ना वीडियो में राजू तो बात बैंकिंग पर ही जाने तो बुक कर दूँ उधर माल बोलेगा ना लास्ट लेने की कभी भी कहीं चुने थे सब फर्स्ट इसको क्या करे तेरे कर क्या वो सुंदर ठीक है कौन को मारा orang punya punya panjang Sekarang lagi